સામે ધરણા કરવામાં આવશે દ્વારકા પીઠના શંકરાચાર્ય આપ્યું સમર્થન जय गौ माता 15 7 2025 ના રોજ સંતો સમાજના આગેવાનો ગૌ ભક્તો સનાતનીઓ કાચ કાલેક્ટર શ્રી ને આવેદન પત્ર પાઠવેલો અને એમાં માંગણી કરી હતી કે ગુજરાત સરકાર ગુજરાત ની અંદર ગૌમાતાને માતાનો દર્જો આપે પણ એમાં કઈ સરકાર વિચાર્યો નથી હવે અમે બધે સંતોષ નિર્ણય લીધો છે હું અને અમારા કચ્છ ખડ દર્શન મંડળના સંતોએ નિર્ણય કર્યો છે પચીસ આઠ બે હજાર પચીસ ના રોજ કચ્છ કલેક્ટર ઓફિસની સામે અનછન ઉપર બેસવાના છીએ આ ધર્મયુદ્ધ છે અને આ ધર્મયુદ્ધ કેવલ સંતોનો નથી દરેક સનાતનીનો છે દરેક સનાતની માટે ગૌમાતા પૂજનીય છે સનાતન પરંપરાની અંદર ગાયનને દેવી માનવામાં આવે છે એની પૂજા થાય છે ત્યારે આ વિધિના માધ્યમથી હું આ બધા સનાતનીઓને અપીલ કરું છું કે આપણે મોટી સંખ્યામાં કચ્છ કલેક્ટર ઓફિસની સામે બેસીએ અને આપણી માંગણી છે કે ગુજરાતની અંદર ગાય માતાને રાજ્ય માતાનો દરજ્જો આપે અને જ્યાં સુધી ગૌ માતાને રાજ્ય માતા માતાનો દરજ્જો નહીં આપવામાં આવે ત્યાં સુધી ત્યાં સુધી ઉઠીશું નહીં એટલે બધા જ હું અપીલ કરું છું કે આ ધર્મ યુદ્ધની અંદર આપણે સૌને યુદ્ધ લડવું પડશે અને સૌ સાથે મળીને આપણે યુદ્ધ લડીશું ત્યારે હું ચોક્કસ કહું છું કે આપણો બધાનો વિજય થશે અને ગૌ માતાને રાજ્ય માતાનો દરજ્જો મળશે તો પચીસ આઠ બે હજાર પચીસ ના રોજ સવારે અગિયાર વાગે કચ્છ કલેક્ટરની ઓફિસની સામે આપણે સૌ અનશન ઉપર બેસીશું જય ગૌ માતા यह जानकर के अत्यंत प्रसन्नता हुई है कि गुजरात के कच्छ जिले में स्वामी देवनाथ जी अपने सभी सहयोगियों के साथ कच्छ में ही शासकीय प्रांगण के सामने कार्यालय के सामने गौ माता की रक्षा के लिए अर्थात गो माता राष्ट्र माता घोषित हो और गुजरात में गो माता राज्य माता घोषित हो ये तदर्थ उपवास पर बैठने वाले हैं उपवास का मतलब है कि शासन को जागृत करना समाज को जागृत करना गो भक्तों को जागृत करना ताकि गो माता को राज्य माता घोषित किया जाए हम भी यह चाहते हैं कि गुजरात सरकार को महाराष्ट्र सरकार का अनुकरण करना चाहिए दोनों ही राज्यों में एक सी ही सरकार है एक ही राजनैतिक दल की सरकार है महाराष्ट्र सरकार जब राज्य माता गो माता को राज्य माता घोषित कर सकती है तो गुजरात सरकार को तो इसमें और आगे आना चाहिए क्योंकि पूरे देश में और पूरे विश्व में गुजरात को धार्मिक राज्य माना जाता है गुजरात ही एक राज्य ऐसा है जहाँ शराबबंदी है जहाँ शराबबंदी है तो ये अनुकरण गुजरात सरकार ने किया है और धार्मिकता होने के लिए साथ तो वहाँ तीर्थ पर्यटन जो तीर्थ क्षेत्र हैं जिनको यात्रा धाम विकास बोर्ड के अंतर्गत लिया गया है सोमनाथ जैसे नागेश्वर द्वारका पालीताड़ा अंबाजी जैसे पावागढ़ जैसे तीर्थ क्षेत्र हैं तो उस उस राज्य में अगर गो माता को राज्य माता घोषित कर दिया जाता है तो गो रक्षा में और बल प्रदान होगा और दूसरे राज्य भी इसका अनुकरण करेंगे हम चाहते हैं कि राज्य के सभी विधायक धारा सभ्य चाहे वो किसी भी पार्टी को हो, पार्टी के हो, भारतीय जनता पार्टी के हो कांग्रेस के हो किसी भी पार्टी को हो, आप पार्टी के हो निर्दलीय हो अपक्ष हों सबको मिलकर के ये आवाज़ उठानी चाहिए कि गो माता को राज्य माता गुजरात में घोषित किया जाए इसीलिए लिए साधु संत आगे आ रहे हैं और ये बहुत अच्छा यानी हिंदू होने का पहला प्रमाण है कि वो भक्त है हिंदू भक्त होता है हिंदू होने का पहला लक्षण है गोश भक्तिर भक्तिर्भविद्यक्ष्य पुनर्जन्म में जो विश्वास करता है ओंकार जिसका मूल मंत्र है और गौ माता की जो सेवा करने वाला है गो की जो सेवा करता है उसे हिंदू कहते हैं हमारी पहली प्रतिज्ञा हिंदू की पहली प्रतिज्ञा गो सेवा हमारी पहली रोटी गौ माता के लिए निकलती है गोवराज उसको कहते हैं तो आ, ये काम शासन को करना चाहिए शासन का कर्तव्य है कि प्रजा के हित में कौन सा कार्य है जो शासन को करना है प्रजा किसे चाहती है तो गुजरात की गुजरात राज्य की जनता गुजरात राज्य की छः करोड़ सात करोड़ जनता ये स्वीकार करती है कि गौ माता को राज्य माता घोषित किया जाए तो प्रजा की इच्छा पूरा करने का की जिम्मेदारी शासन की है शासन किसके लिए है शासन किसके लिए काम करता है प्रजा के हित में काम करता है प्रजा का हित किस में है गौ माता की रक्षा में है तो शासन को करना चाहिए और शासन को जागृत करने के लिए जिन साधु संतों ने यह प्रयास करना प्रारंभ किया है हम उनको भगवान द्वारकाधीश का, का खूब आशीर्वाद देते हैं गो माता निश्चित रूप से उनको शक्ति प्रदान करें और उनका यह आंदोलन यह उपवास व्रत यह अनशन सफलता को प्राप्त करें ऐसी मंगल कामना के साथ हम शासन को भी शासन से भी अपेक्षा करते हैं कि वो ध्यान दें और निश्चित रूप से गौ माता के पक्ष में काम करें